अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? तबीयत से ठीक है? मैं हूँ मोहम्मद काशिफ, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल काशिफ मुस्तफ़ा व्लॉग। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया, शेयर नहीं किया, कमेंट नहीं किया और बेल आइकन को नहीं दबाया तो जल्दी से लाइक भी कर दें, शेयर भी कर दें, कमेंट भी कर दें और बेल आइकन को भी दबा दें। तो फिर शुरू करते हैं आज की मज़ेदार वीडियो। मुझे एक बार छोटा सा काम है तो मैं वो काम कर रहा हूँ फिर थोड़ी। तो फाइनली व्यूवर वो काम हो गया, तो अब हम चलते हैं अपना व्लॉग बनाने। व्यूवर अब मैं जा रहा हूँ साइकिल से और वो लेना है, चाचू से लेना था बिल। तो मैंने कहा चलो साइकिल पे चलते हैं और क्या कहते हैं बिल लेकर आते हैं। तो और भी अभी आज बाइक भी सर्विस करवाना है, वो भाई ले गए फार्मेसी पे, तो फिर भाई को दूसरा बाइक दे के वो ले आएंगे और बाइक को भी आज सर्विस करवाते हैं। व्यूवर में पहुँच गए चाचू भी मैं बिल लेकर ये चाचू की शॉप है जहाँ भी चाचू होते हैं। चाचू से बात करने गए, चाचू आते हैं, चाचू से बिल लेकर। तो व्यूवर चाचू का पता किया, चाचू की शॉप से नहीं थे अभी, तो चाचू ने पता किया चाचू भी देर है तो अब हम चलते हैं घर, तो फिर बाद में क्या करते हैं। तो व्यूवर पहुँचे हैं घर, साइकिल खड़ी की है वो, तो चलते हैं घर ऊपर। तो अभी थोड़ी देर तक फिर मोटरसाइकिल सर्विस करवा चलते हैं। व्यूवर जैसे कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि बाइक की सर्विस करवानी है, तो अब ये बाइक देते हैं भाई को फार्मेसी पे और दूसरा बाइक देकर फिर उसकी सर्विस करवाते हैं। फाइनली व्यूवर भाई से ले लिया बाइक, अब चलते हैं सर्विस वाले के पास। व्यूवर पहुँच गए सर्विस स्टेशन। वे ही कुल लश पश बढ़ा दे आपने वाली कार, ठीक है। तो सर्विस कर रहे हैं बाइक की, आपको भी दिखाते हैं। व्यूवर अब लगा दिया बाइक सर्विस में, ये बाइक कर रहे हैं सर्विस। अभी थोड़ी देर जल्दी से सर्विस होती है कि आपको तक। व्यूवर अब थोड़ी पानी मारने के बाद अब दोनों सरफ लगा रहे हैं अच्छी तरह और साफ हो जाता है। फिर सरफ लगाने के बाद थोड़ी देर गुजरने के बाद अब सर्विस कर दिया उसने और कपड़ा मार रहे हैं। तो फाइनली व्यूवर मैं करवाया था सर्विस, आपको दिखाता हूँ बाइक। ये देखिए, ये सारी उसने अच्छी तरह से ये साफ़ कर दी है, ये देखिए अच्छी तरह से उसे साफ़ कर दी। फिर पहले प्लेट और लगी हुई थी, फिर मैं ये चेंज करवा दी क्योंकि वो दूसरे बाइक की तार के लगाई थी तो वो भी प्यारा नहीं लग रहा था, इसलिए मैंने इसके लिए दूसरी प्लेट बनवाई, वो लगाई हुई। तो अभी चलते हैं घर और फिर एक काम हो रहा है वो फिर करते हैं। व्यूवर आपको जैसे पता है 5 बजे मैं ले जाता हूँ वापसी को, तो 5 बज गए हैं, तो अब मैं लेने जा रहा हूँ वापसी को। तो फाइनली वापसी को लेकर घर आ पहुँचे। तो आज का मौसम भी बहुत ही अच्छा है। तो आज का मौसम बहुत अच्छा है, हवा भी चल रही है और आसमान पे थोड़े बादल भी है, तो बहुत अच्छा बना हुआ, हवा भी चल रही है। तो इस वजह से रिकॉर्ड करना हुआ, बाहर आपकी को लेने गया था तो हवा चल रही थी तो ठंड लगती है। तो अभी चाचू को भी ले जाना, चाचू गए हुए थे लाहौर, तो लाहौर से लेके वो रेलवे स्टेशन से चाचू बाई ट्रेन आ रहे हैं, तो उधर से स्टेशन से चाचू को भी लेके आना है। तो फिर जैसे ही होगा तो फिर आपके साथ भी शेयर करेंगे लास्ट में। तो व्यूवर मैं आया हुआ था छत पर, तो यहाँ से देखे सूरज अब
ग़रूब होने वाला है, तकरीबन घंटे डेढ़ तक मगरिब की अज़ान होगी। मगरिब की अज़ान होने से पहले ही ग़रूब हो जाता है। तो मैंने कहा फिर उतनी देर में अली भाई आ जाएगा, फिर हमने स्टेशन जाना है, रेलवे स्टेशन चाचू को ले। मैंने कहा उतनी देर में आपको छत का विज़िट करा दे। ये पड़ी हुई है सोलर प्लेट, गंदी हुई हुई है, अभी इस्तेमाल नहीं होती इतनी, तो ये अभी सिस्टम नहीं किया हुआ। तो यहाँ पे पड़ा हुआ गीज़र जो कि सर्दियों में इस्तेमाल होता है। अब वैसे भी सर्दियाँ चली गई, अब मोटर चलाओ तो ताज़ा पानी आने लग जाता है। और ये पड़ोला, जिसे पंजाबी में पड़ोला कहते हैं, वो पड़ा हुआ है। इस दाने ख़त्म हो गए, इस पर उल्टा किया हुआ। अब नई गंदुम आएगी, नई गंदुम काश्त होगी, वो फिर इसके अंदर डालेंगे। तो चलते हैं नीचे जाकर ई भाई का पता करते हैं, आए तो फिर चलते हैं स्टेशन। तो व्यूअर अब हम जा रहे हैं चाचू को लेने, तो लेट्स गो। रेलवे स्टेशन के करीब पहुँच गए हैं रेलवे स्टेशन। भाई इधर बाइक का टोकन ले रहे हैं, तो ये दोनों बाइक खड़ी करते हैं। तो अब हम चलते हैं अंदर। तो आइए अब हम आ गए अंदर। तो वो भाई ले रहे हैं प्लेटफार्म 2। तो अब हम चलते हैं अंदर। जी आगे अंदर भाई प्लेटफार्म देख रहे हैं। और इधर से ये सीन देखिए, ये है रेलवे स्टेशन से। हमने ये जो सीढ़ियाँ हैं इधर से हमने चढ़ के जाना ऊपर, क्योंकि दूसरी साइड से आनी है ट्रेन। तो चाचू दूसरी साइड से आएंगे। व्यूअर अब हम इन सीढ़ियों की मदद से हम जाएंगे ऊपर। ये है पटरी रेल, ऊपर से खड़े होकर मैं आपको सीन दिखाता हूँ। तो हम ऊपर हाफ ऊपर आ गए। तो ये देखिए, ये है सीन इधर का। इस साइड से भी ट्रेन हमारी आएगी, इस साइड से। चाचू उन्होंने इस साइड से आना। और ये कुछ साथ में वो कहते चीज़ वगैरह के लिए हैं, जो भी मुसाफिर उतरते यहाँ से चीज़ वगैरह ले सकते हैं। और इस साइड से भी हैं पटरियाँ, ये ऐसे फारिग है, इधर कोई ट्रेन वगैरह नहीं आती। तो जैसे अब ट्रेन आती मैं आपको, तो व्यूअर मैं आपका ट्रेन नहीं दिखा सकता, क्योंकि वो चाचू ने रोज़ा रुके थे। तो रोज़ा से जब ट्रेन चली तो कोई मसला बन गया था। तो चाचू कह रहे थे आप लोग घर चले जाओ, तो फिर मैं कुछ करता हूँ, हम फिर खुद ही आ जाएंगे। तो मैंने कहा ठीक है, तो अब हम जा रहे हैं घर। तो व्यूअर घर आ गए हैं। तो यहाँ पर ही हम अपने व्लॉग करते हैं आज एंड। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगा तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकन दोबारा मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।